जय जोहार संगवारी हो। आज मैं पहुंच गया हमारे बड़े भैया श्रीमान भुवनेश्वर प्रसाद जंखेल, जिनला हमन शॉर्ट में हमारे भैया सब जन प्यार से भुनो भैया बोलथन। और ढोलक ला भैया बर ही सेट करे रहे हैं। तो ये ढोलक समझ अपन यथा स्थान में पहुंच गए भैया के पास, और भैया भी बजाइस ढोलक ला। तो सुनथन आज भैया से आवाज़ कैसे लगी, सब ढोलक के काहे तेला बताओ बड़े भैया आप। सबसे पहली जम्मू कलाकार साथी मन ला जय जोहार, जय छत्तीसगढ़। आवाज़ में बहुत भाग्यशाली हो जो इतना सुंदर ढोलक जो मोर मन ला भागे ओरिजिनल शीशम से बनाए हुए हमारे भाई सोनू साहू जी, मैं बहुत बहुत धन्यवाद आशीर्वाद देता हूँ कि सदैव यही प्रकार सब कलाकार के सेवा करत रहे। और हम जब मोर संगवारी से निवेदन हवे कि सबू जन मिल कर के हमारे सोनू भाई एक कलाकार, बहुत ही मजे हुए कलाकार जे आपन के सामने ढोलक ला देखा था, ये भाई के माध्यम से स्वयं अपन हाथ से ला बनाए हवे। तो मैं चाहूँ इसने ढोलक आप मन भी बनाओ और एक कलाकार के सपना ला पूरा करें, कृपा करें। जय। तो फिर भैया से और सुनथन भैया हमारे छत्तीसगढ़ के जज सम्राट है दुकालू यादव जी भैया, ओकर साथ में भैया कार्यक्रम करते और बड़े बड़े कार्यक्रम बड़े बड़े प्रोग्राम करते। और अच्छा हमारे छत्तीसगढ़ के बड़े बड़े आर्टिस्ट गायक मन के साथ में। तो भैया आप बताओ कि आप और कौन कौन कलाकार साथ में आप जाता हो और वादन में सहयोग करता हो तेला। वैसे तो छत्तीसगढ़ के अंदर में वैसे कोनो कलाकार नहीं है जेकर साथ में ढोलक तबला प्ले नहीं करे हूँ, वैसे कोई बातें नहीं है। और बीच में कौन सा एक चैनल है, वो चैनल में पूरा फोक झमाझम अभी मोर चले हवा। मैं बॉम्बे जावा, साथ में मोर कुमार भाई, मोर गुरुतुल्य कुमार भाई राम कुमार साहू जी और प्रमोद मानिकपुरी जी और हमार पंचराम गुरु जी, रियाज भाई, सेवक भाई बेंजो वाला, ऐसे सब कलाकार मन एकजुट होकर के हम फोक झमाझम में बहुत सारा एल्बम हम करें। और ऐसे तो छत्तीसगढ़ के अंदर में जिन भी कलाकार बुलाते हैं बिल्कुल ओकर साथ में ओकर सेवा करे बार में जरूर जाता हूँ। तो ठीक है संगवारी हो, और भैया के माध्यम से जैसे जैसे मोला सेवा करे के मौका मिली मैं बिल्कुल हाजिर रहूँ आप सब पर। और मोर कॉन्टेक्ट नंबर है 7772002378। आप जब भी ढोलक की ज़रूरत पड़ी तो आप मोला याद करो। तो और अगले वीडियो में मिलता न एक नया कलाकार के साथ में, और बड़े भैया के आशीर्वाद सदा हमारे ऊपर बने रही। ठीक, धन्यवाद।